पे विराज गणेश हो या शंकर के प्यारे नंदी हो, भैरव के संग में श्वान हो या फिर देवदत्त पर कल की हो। खूंखार शेर है मैया का, कृष्णा है दीवाना गैया का, ईश्वर ने ही तो सिखाया है हर जीव में वो ही समाया है। जहर दिया मूषक को भी, नंदी को तुमने काट दिया, सहमा बैठा है श्वान यहाँ और देवदत्त को मार दिया। गैया को देख के कृष्णा भी अब फूट फूट कर रोने लगा, मैया के शेर को पीड़ा दे तू सर्वनाश की ओर बढ़ा।